नमस्कारम, मैं प्राकृतिक चिकित्सक हिमानी वशिष्ठ आज आपको बताऊंगी कि हम बलगम को कैसे आसानी से निकाल सकते हैं। और जिनको खांसी चल रही है लगातार, तो उनको कैसे नींद आ जाए, वो क्या लें, क्या चूसें। इसके लिए हमको चाहिए कि बहेड़ा की छाल। बहेड़ा, जी हाँ, वही बहेड़ा जो हम त्रिफला के चूर्ण में भी डालते हैं, उस बहेड़ा की छाल हमको चाहिएगी। उसकी छाल का टुकड़ा आप ले लीजिए और उसको चूसते रहिए धीरे धीरे करके। तो इससे जो आपके शरीर में जो कफ जमा है वो भी बाहर निकलता है, और इसके अलावा कफ बाहर निकलता है। और दूसरा, जिनको लगातार खांसी आ रही है, खांसी चलना बंद होता है। ये उपाय है, बहुत अच्छा कारगर उपाय है। एक दूसरा उपाय और कर सकते हैं, वो उपाय अक्सर सभी लोग अपने घरों में करते हैं, सब जानते हैं, इसलिए मैंने इतना बताना बहुत जरूरी नहीं समझा। लेकिन जो ये पहला उपाय है, बहेड़ा वाला उपाय है, ये उपाय ज्यादा कारगर है दूसरे उपाय से। दूसरा उपाय है कि आप अदरक का टुकड़ा लीजिए, मटर के दाने का। आप अदरक के टुकड़े पे हल्का सा सेंधा नमक लगा के धीरे धीरे चूसते रहें, चूसते रहें। अगर आपको रात को खांसी चल रही है तो भी अपनी जीभ के नीचे रख सकते हैं। तो ये भी बहुत अच्छा कारगर उपाय है, इससे बलगम भी निकलता है और खांसी भी रुकती है। आशा करती हूँ आपको लाभ होगा। विदा चाहूंगी, धन्यवाद।